नमस्कार साथियों, आज नासा रोगों की श्रृंखला में हम जानेंगे छींक आना, उतास या स्नीजिंग के बारे में। साधारण रूप से छींक आना शरीर की एक प्रक्रिया है। कई बार आप धूप में ज़्यादा देर तक रहते हैं तब भी बार बार छींक आती है, या तीखी गंध वाली चीज के संपर्क में आते हैं तो उसकी धात से भी छींक आती है। मस्तिष्क में जब गर्मी हो और उसके साथ ही साथ ड्राइनेस हो तो जो लिक्विड है वह ब्रेन में जमा हो जाता है, जिसके कारण भी बार बार छींक आती है। अब इस समस्या से निदान पाने के लिए हम जानते हैं कि यदि आपको बार बार छींक आ रही है, साथ ही नाक में सूजन है, तो भली प्रकार से नाक की सफाई करें और उसके बाद कद्दू के तेल की 4 से 5 बूंदें नाक में डालें। यदि धूप में ज़्यादा देर चलने के कारण छींकें आ रही हैं तो शीतल जल से स्नान कर लें। गर्मी के कारण यदि है तो 20 ग्राम सादा नमक गर्म पानी में घोलकर दिन में 3 से 4 बार नाक धोएं और फिर बादाम का तेल नाक में डालें, या फिर गुनगुना पानी करके सिर पर डालें और सेब या बादाम का तेल 5 बूंद नाक में डालें। ध्यान रखें, यदि आपको छींक आने के साथ साथ ब्लीडिंग भी हो रही है तो इमीडिएट डॉक्टर को दिखाएं। यह समस्या आपको खड़ी ना हो, इसके लिए परहेज का ध्यान रखें, जैसे कि बहुत ज़्यादा धूल, धूप या तीखी वस्तुओं के संपर्क में ना आए। आलू, कचालू, अरबी जैसे गरिष्ठ भोजन से दूर रहें। अब किस तरह का भोजन ग्रहण करें? तो उसके लिए चपाती, कद्दू, पालक, कुल्फा, शलगम, टिंडा, तोरई जैसा हल्का भोजन करते रहें। आप जितना सात्विक भोजन ग्रहण करेंगे, आपका शरीर उतना सुचारू रूप से चलायमान रहेगा। तो ध्यान रखें अपने स्वास्थ्य का। जब आप स्वस्थ रहेंगे तो आप अपना विकास करेंगे, आपका विकास परिवार का विकास, और परिवार का विकास देश का विकास। तो इस विकास यात्रा में शामिल होकर सहयोग प्रदान करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगली नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।